Alam love Yasmin. Please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट और आपका दोस्त इंटर्न प्रिंसिपल। दोस्तों मैं आपके लिए एक नई इंटर्न वीडियो लेके आ चुका हूँ। दोस्तों मेरे को कमेंट आता है आलम लव यास्मीन नाम का इंटर्न बनाना, तो मैं आलम लव यास्मीन नाम का इंटर्न लेके आ चुका। अगर फर्स्ट टाइम आया तो एंड तक बनाना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का इंटर्न चाहिए मेरे को कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का अपनी जीएफ का आपको किसी भी नाम का इंटर्न चाहिए मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का इंटर्न जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों से पहले मैं आपको ये बता दूँगा, आपको इंटर्न सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको बता दूँगा इंटर्न कैसा सेट कर सकते हो अपने फ़ोन में। अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इससे क्या है, जब हम वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन शो होगी, फिर वहाँ एंड तक बनने के अपना डाउनलोड कर लेना। अगर आपको कोई दिक्कत है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इंटर्न की चैनल की लिंक दे रखा, वहाँ जाकर अपने नाम का इंटर्न इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। और अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यहाँ आपको कोई दिक्कत हुई तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, वहाँ मेरे ढेर सारी बातें हो चुकी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। ख्याल रखो अपना अपनी फैमिली का। Alam love Yasmin. Please pick up the phone. Alam love Yasmin. Please pick up the phone. Alam love Yasmin. Please pick up the phone.